समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं तमन्ना। आइए देखते हैं आज की खबरें। सर्दी खांसी की दवा लेने अस्पताल गए 19 महीने के बच्चे की आंखों की चली गई रोशनी। सागर जिले से चिकित्सा व्यवस्था को झकझोर देने वाला एक बेहद गंभीर मामला सामने आया है। यहां के एक सरकारी अस्पताल में सर्दी खांसी और आंखों में मामूली लाली का इलाज कराने आए 19 महीने के एक मासूम बच्चे की आंखों की रोशनी कथित तौर पर गलत दवा देने के कारण हमेशा के लिए चली गई। यह घटना सीधे प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री के प्रभार वाले जिले में हुई है, जिसके बाद से पूरे राज्य में हड़कंप मच गया है और पीड़ित परिवार न्याय की गुहार लगा रहा है। रेफर कर दिया गया था और बच्चे को उसमें जो ड्रॉप लिखा था और जो दिया गया, जो वायरल पिक्चर में जो दिया गया ड्रॉप, वो अलग है। तो इसके बारे में तो मैं नहीं बता सकता कि क्या वो ड्रॉप दिया गया, लेकिन जो लिखा गया है उससे अलग ड्रॉप दिया। अगर जो मैंने लिखा तो वो तो मुझे पता है कि मैंने क्या लिखा। अगर गलत होता, अगर उन्होंने दिखाया है और गलत होता तो मैं बताता नहीं ये ड्रॉप गलत है, या तो वो दिखाने नहीं आए। सर, तो इसमें आपकी नज़र में किसकी लापरवाही कही जाएगी? अब इसमें लापरवाही, अब जो ड्रॉप लिखा है उससे अलग ड्रॉप दे दिया तो उसके बारे में तो मैं नहीं बता सकता। अब ये तो मेरा काम नहीं है कि क्या ड्रॉप दे दिया, क्योंकि हमारा भी जो सवाल है सर, बंडा हॉस्पिटल से ही ड्रॉप लिया गया है, आपके हॉस्पिटल से ही ड्रॉप लिया गया था। तो उसके बारे में तो अब जांच कार्रवाई में पता चलेगा किसने ड्रॉप दिया, क्या दिया ड्रॉप। दिन कम था तो कुपोषण था बच्चे को, तो कुपोषण की आखिरी स्टेज में आंखों पे भी असर पड़ता है। तो आखिरी स्टेज में बच्चे को लेके आए तो उसमें कॉर्नियल अल्सरेशन हो जाते हैं, है ना। तो उसकी वजह से बच्चे की आंखों पे की रोशनी पे फर्क पड़ता है। तो कार्यालय से जांच कमेटी गठित की गई है। जांच कमेटी जांच करने के उपरांत रिपोर्ट देगी, जो भी दोषी पाया जाएगा उस पर कार्रवाई की जाएगी। सर, उसमें जो एक ड्रॉप बताई गई है, जो लिखा था परिचय में आंखों की और नाक की दे दी है, तो इसमें आपका क्या कहना है? ये तो जांच में पता चलेगा। सर, ये है तो आपके हॉस्पिटल से, तो आप ये जांच में पता चलेगा कि ड्रॉप क्या लिखा था और क्या दिया गया है। ये थी आज की खबर और खबर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आप देख रहे हैं जनता के लिए, जनता की आवाज, जनता समाचार। अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।